तो भाई हमने कनाडा का सरोजिनी नगर ढूंढ लिया है। इधर ढूंढने पर लोगों को आईफोन और लैपटॉप जैसी महंगी चीजें भी मिलती है। डू यू नो विच प्लेस इट इज? Another day at Crazy Bins, and we're having fun here. Just picking up. And of course, I'm always at Crazy Bins picking up these special deals. इधर चीज के नहीं पर दिन के दाम होते हैं। जैसे फ्राइडे को $25 फॉर ऑल आइटम। दिस प्लेस इज लोकेटेड इन मल्टीपल मेजर सिटीज अक्रॉस कनाडा। फाइंड नियर बाय एंड विजिट टुडे। फॉलो अस फॉर मोर।